आज ये तीनों लौंडे कहाँ गए? मैं छोड़ूंगी नहीं तीनों लौंडों को। कहाँ गया तीनों लौंडा? बहुत ही बदमाश है दोस्त, तो चिल्ला मत, बहुत चुपचाप रह से रहे, नहीं तो बहुत ही हंगामा हो जाएगा। ये तीनों लौंडों को मैं छोड़ूंगी नहीं। ये तो मुझे मार डाला रे। तू चुप हो जा दोस्त, नहीं तो ये तो हंगामा हो जाएगा, ये तो हमें छोड़ेगी नहीं। ये तीनों लौंडों कहाँ गया? ये भाग रहे हैं मेरे सामने से, ये इसमें छिपा हुआ लग रहा है। अरे दोस्त भाग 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 इधर से दोस्त, तो इसके अंदर छुप जाओ। अरे ये तो जादूगर है। अरे ये किधर छुप रहा है? वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। वीडियो लाइक नहीं करते। अरे यार ये तो तीनों कहाँ गायब हो गए?